हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं सिट्राजिन टैबलेट के बारे में, जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। यह टैबलेट एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है, जिसका उपयोग आँखों का लाल होना, नाक से पानी बहना, जुकाम एंड त्वचा का लाल होना के लिए किया जाता है। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर 18 रुपये के आसपास उपलब्ध हो जाएगी।